ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਪੰਜਾਬੀ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲਟਿਨ 'ਚ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰੁਮਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪਿੰਡਰ। ਬੁਲਟਿਨ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਿਜ਼ਮਾਲੇ ਨੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਦੀ। ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਬਿਦਰ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰਿਆ ਦਰਦਨਾਕ ਹਾਦਸਾ। ਧਾਰਮਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਤੂਫਾਨ ਕਾਰਨ ਡਿੱਗਿਆ ਪੰਡਾਲ। ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ 14 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ, ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਜ਼ਖਮੀ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਹਾਦਸੇ 'ਤੇ ਜਤਾਇਆ ਦੁੱਖ। ਨਾਭਾ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਬਰਗਾੜੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਾਂਡ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਗਰਮਾਇਆ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨਿਕ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੀ ਡੇਰਾ ਕਮੇਟੀ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਰਹੀ ਨਾਕਾਮ। ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ 'ਤੇ ਬਜਿੱਦ ਡੇਰਾ ਕਮੇਟੀ। ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਬਿੱਟੂ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ। ਨਾਭਾ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੋਨਾਂ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ੀ। ਦੋਨਾਂ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ 4 ਦਿਨਾਂ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ 'ਤੇ ਭੇਜਿਆ। ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਪਿਓ ਪੁੱਤ ਦੀ ਕੁੱਟਮਾਰ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਗੂੰਜਿਆ ਸੰਸਦ ਵਿੱਚ। ਰਵਨੀਤ ਬਿੱਟੂ ਨੇ ਸੰਸਦ ਵਿੱਚ ਚੁੱਕਿਆ ਮੁੱਦਾ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ 550ਵੇਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਸੰਬੰਧੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾਬਾ ਅਕਾਲੀ ਫੂਲਾ ਸਿੰਘ ਵਿਖੇ 55 ਸਮਾਗਮ ਦੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਆਰੰਭਤਾ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਾਨਕ ਚੀਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ 18 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਪੁੱਜਣ ਵਾਲੀ ਯਾਤਰਾ ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਸਵਾਗਤ। ਬੁਲਟਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਬਾੜਮੇਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਜਸੋਲ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਮੀਂਹ ਅਤੇ ਤੂਫਾਨ ਨੇ 14 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਲੈ ਲਈ। ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਜ਼ਖਮੀ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਾਲਤੋੜਾ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਸਬਿਆਂ ਦੇ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਹਾਦਸਾ ਮੀਂਹ ਅਤੇ ਤੂਫਾਨ ਕਾਰਨ ਸ਼ਾਮ ਕਰੀਬ 4:30 ਵਜੇ ਵਾਪਰਿਆ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਸੋਲ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਧਾਰਮਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੌਰਾਨ ਪੰਡਾਲ ਡਿੱਗ ਗਿਆ। ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ 14 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ 24 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ। ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਨੂੰ ਨੇੜੇ ਦੇ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂਫਾਨ ਇੰਨਾ ਤੇਜ਼ ਸੀ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੰਭਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਰਾਮ ਕਥਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਅਤੇ ਤੂਫਾਨ ਕਾਰਨ ਆਯੋਜਨ ਵਾਲੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਪੰਡਾਲ ਡਿੱਗ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਹਫੜਾ ਦਫੜੀ ਪੈ ਗਈ। ਉੱਧਰ ਵਧੀਕ ਪੁਲਿਸ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ 14 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਚਲੀ ਗਈ ਹੈ। ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਇਆਂ ਨੂੰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਘਟਨਾ ਦੀ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕੀ ਹੈ। ਤੇਜ਼ ਤੂਫਾਨ ਅਤੇ ਮੀਂਹ ਕਾਰਨ ਪੰਡਾਲ ਦਾ ਕੁਝ ਹਿੱਸਾ ਡਿੱਗ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਹਫੜਾ ਤਫੜੀ ਮਚ ਗਈ। ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਦੀ 7 ਮੈਂਬਰੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਨਾਭਾ ਦੀ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਕਤਲ ਕੀਤੇ ਗਏ ਡੇਰਾ ਸੱਚਾ ਸੌਦਾ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਬਿੱਟੂ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਦਾ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਡੇਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਦਾ ਕਤਲ ਗਿਣੀ ਮਿੱਠੀ ਸਾਜਿਸ਼ ਤਹਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਲਈ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਜਾਂਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਡੇਰਾ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ 'ਤੇ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਗਏ ਬੇਅਦਬੀ ਦੇ ਝੂਠੇ ਮਾਮਲੇ ਰੱਦ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਡੇਰਾ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਉਹ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਡੇਰਾ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਨਾਲ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਦੀ 7 ਮੈਂਬਰੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਨਾਭਾ ਦੀ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਕਤਲ ਕੀਤੇ ਗਏ ਡੇਰਾ ਸੱਚਾ ਸੌਦਾ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਬਿੱਟੂ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਦਾ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਉਧਰ ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਦੀ ਉੱਚ ਪੱਧਰੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਅਤੇ ਬਰਗਾੜੀ ਬੇਅਦਬੀ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਮੁੱਖ ਦੋਸ਼ੀ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਬਿੱਟੂ ਦੇ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਕਤਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇਲ੍ਹ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਬਿੱਟੂ ਨੂੰ ਹਾਈ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਸੈੱਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਜੋ ਕੋਈ ਅਣਸੁਖਾਵੀਂ ਘਟਨਾ ਨਾ ਵਾਪਰੇ, ਪਰ ਇਸਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਹ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ। ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਬਿੱਟੂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਵੱਖਰੇ ਅਤੇ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਸੈੱਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣ ਦੇ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਨ, ਪਰ ਬਾਵਜੂਦ ਇਸਦੇ ਉਸ ਸੈੱਲ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ। ਰੰਧਾਵਾ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮੈਜਿਸਟਰੀਅਲ ਜਾਂਚ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਦੋਸ਼ੀ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਉਸ ਖਿਲਾਫ਼ ਸਖ਼ਤ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਸੁਰੱਖਿਆ ਸੈੱਲ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਸਹਾਇਕ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਅਜਮੇਰ ਸਿੰਘ, ਵਾਰਡਰ ਮੇਜਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਅਮਨਗਿਰੀ ਨੂੰ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਿੱਚ ਕੁਤਾਹੀ ਵਰਤਣ ਦੇ ਦੋਸ਼ਾਂ ਤਹਿਤ ਮੁਅੱਤਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਪੈਸਕੋ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਵਿਰੁੱਧ ਪੈਸਕੋ ਅਥਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ DIG ਪਟਿਆਲਾ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਨਾਭਾ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਬਰਗਾੜੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਾਂਡ ਦੇ ਮੁਲਜ਼ਮ ਦੇ ਕਤਲ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਸੀਨੀਅਰ ਜੱਜ ਗੁਰਬਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੋਲ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੌਰਾਨ ਅਦਾਲਤ ਵੱਲੋਂ ਸੁਣਵਾਈ ਕਰਦਿਆਂ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ 4 ਦਿਨ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ 'ਤੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਹੋਰ ਖੁਲਾਸੇ ਹੋਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਗਲੇ 4 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਦੁਬਾਰਾ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ।
उधर नाभा जेल विच कैदी दी मौत दा मामला गरमाउंदा जा रहा है। वख-वख बयान सामने आ रहे ने। इस दरमियान आम आदमी पार्टी ने पंजाब सरकार तो नाभा जेल कांड नूं लैके मामले दी हाई कोर्ट दे सिटिंग जज तो जांच दी मांग कीती है। नाल ही इस घटना नूं सोची समझी साजिश करार दित्ता। देखो जेल जिहड़ी कि नाभा जेल आ हाई सिक्योरिटी जेल है पंजाब दी सब तो अति आधुनिक सब तो जिहड़ी है सब तो बस सिक्योरिटी उस जेल च लगी है। उत्थे एक व्यक्ति का मर्डर हो जाना और उस व्यक्ति का मर्डर हो जाना जिहड़ा कि एक सिट जिहड़ी की है स्पैशल इनवैसटिगेशन टीम जिहड़ी गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी के मामले जांच कर रही है उस तो पुछगिछ करनी जा होनी सी या उस जांच का विशा सीगा। सो मैं समझदा कि बहुत वड्डी साजिश रची गई है पंजाब दे विच एक बहुत वड्डा मतलब कि गहरी डूंगी साजिश का शिकार होया व्यक्ति और इस दे उत्ते पंजाब सरकार ने जिहड़ी सिट बनाई आ वह बिल्कुल मैं समझदा एक बार फिर जिहड़ा हैगा उस मामले नूं दफा दफा करन दी गल आ। जबकि मेरी मंग आ पंजाब सरकार तों तुरंत जिहड़ी जांच आ हाई कोर्ट दे जज नूं सौंपणी चाहीदी आ सिटिंग जज नूं सौंपणी चाहीदी आ क्योंकि एक बहुत वड्डा पंजाब 2015 दे विच गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी वड्डे पद्धर से हुई सी उसकी जांच चल रही है उस जांच को डीरेल करने लिए उस जांच को रद्द खत्म कराने लिए क्योंकि बहुत वड्डे वड्डे लोगों तक जांच से जाना सीगा और उस पहले ही किमें खत्म कर देना जांच में यह साजिश बनाई गई है क्योंकि बादल परिवार जिहड़ा हैगा इस दे जो भी कहते मुकदमे दर्ज होते हैं यह सारे सारे गवाहों को मुकराउंदा गा सारे गवाहों को तोड़दा गा। सो एक उसे कड़ी के तहत बहुत वड्डी साजिश हुई है पंजाब दे विच। उधर भाजपा के सीनियर नेता विनी जोशी ने नाभा जेल कांड तो बाद पंजाब के लोगों को शांति बनाए रखने की अपील की है। जेलों में कैदियों की सुरक्षा को लेकर जेल मंत्री तो भी जवाब तलब किया है। देखो पंजाब जड़ा है एक बॉर्डर स्टेट है सेंसिटिव स्टेट है और पिछले साल के अंदर जड़ियां इतने कार्रवाइयां गतिविधियां जड़ियां हुई हैं खासकर जिन्होंने कहते हैं अतवादी गतिविधियां वह अलार्मिंग है। मैनू लगता है कि पंजाब के लोगों को इस वक्त शांति का माहौल बना के रखना चाहिए और सरकार को पूरी इनकुआरी करके सच्चे मन के नाल तथ्य लोगों के सामने रखने चाहिए। देखो जेल मंत्री कैप्टन अमरिंदर साहब के राइट हैंड ने हूं तो जवाब वही देंगे वह तो बालियां बड़का मारते हर जगह स्टेजा से मारते हैं पर आप तो जेलों तो समझदी नहीं। नाभा विच मनिंदर सिंह बिट्टू नां दे डेरा प्रेमी दे किते गए कतल तो बाद पटियाला विच हाई अलर्ट जारी करता गया क्योंकि पटियाला विच डेरा प्रेमियों दी काफी वड्डी गिनती है अते जदों 2 साल पहला पंचकूला हिंसा हुई सी उस समय भी पटियाला काफी ज्यादा प्रभावित रहा सी। हुण हालात नूं वेखदे होए पूरे जिले विच हाई अलर्ट जारी करता गया है। SSP वालों समुचे थाना मुखिया नूं हर स्थिति ते नजर रखने लिए कहा गया। पुलिस ने गुप्त तौर ते अपने इंटेलिजेंस विंग नूं भी अलर्ट कर दिता है। इस दे नाल ही पटियाला दे डेरे दे बाहर पुलिस तैनात कर दी गई है। इस दे नाल ही पुलिस वालों चौकसी रखी गई है तां जो माहौल दा खराब ना हो सके। इत्थे दस दईए कि नाभा दी जेल विच 2 सिख कैदियां ने महिंद्रपाल सिंह बिट्टू दा लोहे दियां राड़ां मार के कतल कर दिता। महिंद्रपाल सिंह बिट्टू डेरा सिरसा की 45 मैंबरी कोर कमेटी का मैंबर सी अते बेअदबी मामले विच नाभा जेल विच बंद सी। रुकाले ने कुछ होर अहम खबरां वाल। दिल्ली विच सिख प्यो पुत्त दी कुटमार दा मामला संसद तक पहुंच चुका है। संसद रवनीर बिट्टू ने संसद विच ए मुद्दा चुकदिया मामले की गंभीरता नूं देखदिया सारी घटना स्पीकर नूं दसी। सरबजीत सिंह तकरीबन 60 साल और उसका नाबालिग बेटा 16 साल का जो एक ग्रामीण सेवा का टेम्पू चालक है और वो अपना टेम्पू चला के आ रहा था अचानक उसे एक जिप्सी जो पीछे से दिल्ली पुलिस की आई और उसे रोका और उसे हफ्ता लेने की बात की। जब उसने हफ्ता देने से मना कर दिया तो जिप्सी उसके पीछे पीछे चलती गई और मुखर्जी नगर पुलिस स्टेशन के सामने जब वो टेम्पू पहुंचा तो वहां पे वो जिप्सी वालों ने दोबारा उसको रोका और सीधा पिस्टल उसके लगा के उसे हफ्ता मांगने लगे। तो जब उसने सेल्फ डिफेंस में और बच्चे ने अपने बाप को बचाने की कोशिश की तो दिल्ली पुलिस वाला पुलिस स्टेशन के अंदर जाके और पुलिस वाला लेके आया और जिन्होंने बिना देखे सरबजीत सिंह और उसके बेटे को डंडों से राइफलों से और पिस्टलों के बट से इतनी बुरी तरह पीटा कि उसका जो सोशल मीडिया पे ऊपर सबने देखा है भी क्या उस मां एक सेट इश्यू। नो सर सेंट दिल्ली पुलिस किसके अंडर है आपको ये नहीं पता भी दिल्ली पुलिस होम मिनिस्ट्री के अमित शाह जी के अंडर है। स्टेट इश्यू कैसे हो गया ये तो दोनों सिखों को नहीं बात पड़ेगी और दोनों को सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए पगड़ी और बाल है केस है उसकी पगड़ी उतारी गई और पगड़ी सड़क पे रोन दिया गया और बाल जो सबसे सिख के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है बालों पकड़ के सड़क पे उसके बड़ीसा गया और आज तक शर्म की बात यह है 295A लगनी चाहिए।
ये वो आज तक नहीं लगी। सर एक मिनट आखिरी बोलना चाहता हूँ, आप आवाज दबाएंगे, आप आवाज दबाएंगे एक माइनॉरिटी की, एक मैं एक अपने धर्म की बात कर रहा हूँ, आप उसे दबाएंगे। यहाँ पे अमित शाह जी जो 84 की बात कर रहे हैं, हर वीरेंद्र कुमार जी, आज अमित शाह जी के वीरेंद्र कुमार जी से नहीं निकला। श्री अकाल तख्त साहिब के जथेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने पंजाब सरकार तो अपील करते हुए किया है कि श्री हरिमंदर साहिब वाल आने वाले सारे रस्ते की साफ सफाई और सड़कों नू होर चौड़ा किया जाए, इस नाल आने वाली संगत नू किसी भी तरह की कोई परेशानी का सामना न करना पाए। पर श्री हरिमंदर साहब जी जिहड़ा है आने वाले जिहड़े रस्ते है वह बहुत भीड़े है, जाम लग जाता है। तो जिवें असीं देखते हैं भारत के बाकी जिहड़े धर्मां दे स्थान है उन्हां दे रस्ते जिहड़े आ चौड़े किए गए हैं उत्थों दे श्रद्धालुओं नूं, तां कि किसी किस्म की दिक्कत ना आए। तो सरकारां नूं जिहड़ा सचखंड श्री हरिमंदर साहब जी के जिहड़े द्वार ने रस्ते जिहड़े ने उन्हां नूं भी चौड़े करन वाले जिहड़ा खास तौर पर ध्यान देना चाहिए, कि जाम बहुत लग जाता है, घंटा घंटा डेढ़ डेढ़ घंटा जिहड़े उत्थे गड्डियां मोटरसाइकिल फसे रहिंदे आ। रस्ते जिहड़े आ घट्टो घट्ट 3-4 रस्ते जिहड़े आ खुले श्री दरबार साहब विखे जिहड़े आ उह आउणे चाहीदे आ, ताकि संगतां नूं सौख होवे, किसी किस्म की मुश्किल ना आवे, इहदे लई सरकारां ध्यान देण। मोगा विच 25 जून 1999 विच वापरे खूनी कांड विच RSS दी शाखा ते हमला करके कई लोगों नूं शहीद करता गया सी, जिन्हां दी याद विच हर साल समागम करवाया जांदा है। अते अज मोगा दे नेहरू पार्क विच शहीदी समागम करवाया गया, जिस विच अकाली भाजपा दे आगुआं तों इलावा शहर वासियां च वड्डी गिणती विच शमूलियत कीती। इस मौके विशेष तौर ते केंद्रीय मंत्री सोम प्रकाश ने पहुंच के शहीदां नूं श्रद्धांजलि भेंट कीती। इस मौके केंद्रीय मंत्री सोम प्रकाश ने कहा कि शहीदों दी कुर्बानियां करके ही आज पंजाब विच अमन कानून की स्थिति बरकरार है। उन्होंने कहा कि पंजाब विच उद्योगिक केंद्र बनाने का यतन करांगे अते पंजाब दे विकास लई पार्टीबाजी तो उपर उठ के पंजाब सरकार का साथ देवांगे। इस दे नाल ही उन्हां डेरा प्रेमी बिट्टू की मौत से अफसोस प्रगट करदे कहा कि पंजाब के लोग आपसी भाईचारक सांझ नूं कायम रखन। ਮੋਗੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕਾਂਡ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਦੋਂ RSS ਦੀ ਸ਼ਾਖਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਬੜੇ ਲੋਕ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਸੀ। ਇਹਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸਾਲ ਇੱਥੇ ਮੰਫਿਰ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਚਾ ਰੋਲ ਲੈ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ। ਔਰ ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਵੀ, ਆਮ ਜਨਤਾ ਦਾ ਵੀ, ਬਹੁਤ ਜਨਤਾ ਦੀ ਜਾਨ ਗਈ ਹੈ। ਔਰ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅੱਤਵਾਦ ਨੂੰ ਖਤਮਾ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਇਸ ਲਈ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਗਿਆ, ਤਰੱਕੀ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਗਿਆ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਐਂਡ ਸਿੰਧ ਬੈਂਕ ਦਾ 112ਵਾਂ ਸਥਾਪਨਾ ਦਿਵਸ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਬੈਂਕ ਦੇ ਮੈਨੇਜਿੰਗ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹਰੀਸ਼ੰਕਰ, ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਿਵ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਡਾਕਟਰ ਫਰੀਦ ਅਹਿਨ ਅਤੇ ਸਰਦਾਰ ਹਰਸ਼ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਐਂਡ ਸਿੰਧ ਬੈਂਕ ਸਦਾ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਸੁਵਿਧਾ ਦੇਣ ਲਈ ਵਚਨਬੱਧ ਹੈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਬੈਂਕ ਵੱਲੋਂ ਖੂਨਦਾਨ ਕੈਂਪ ਦਾ ਵੀ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ 550 ਸਾਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਨੂੰ ਧੂਮਧਾਮ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਏਗਾ। हमारे 25 जोनल ऑफिस है, हेड ऑफिस पे सारे जगह हो रहे हैं। एक है ना जीव, एक स्टेटमेंट है गांधी जी का, इफ यू वांट टू गेट समथिंग फ्रॉम द सोसाइटी, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सी व्हाट यू कैन डू। सो हम देखते हैं, हम तो क्या देख सकते हैं, हम हमारे खून दे सकते हैं, बिकॉज ए पेशेंट को वो क्रिटिकल कंडीशन में है, हॉस्पिटल में है, इनका बाईस्टैंडर्स ब्लड के लिए वो हाथ दौड़ कर रहे हैं। सो हमने सोचा, हमारा नौजवान आदमी है, बैंक का एवरेज एज 37-38 है, हम शाम सारे मिल के ये सब हमारे खून देते हैं तो डोनेट करते हैं, तो सेव करने के लिए ही हमको मौका मिलेगा। थाना सिटी पट्टी पुलिस ने 2 करोड़ दी हेरोइन समेत एक व्यक्ति नु काबू किया है। पूछगिछ दौरान इस व्यक्ति ने अपना नाम तीरज कुमार उर्फ गोल्डी दसा, जिसकी तलाशी लैन से इस व्यक्ति को 260 ग्राम हेरोइन बरामद हुई है, जिसकी अंतरराष्ट्रीय बाजार विच कीमत 2 करोड़ रुपये दसी जा रही है। उन्होंने दसा कि आरोपी खिलाफ मामला दर्ज कर अदालत विच पेश किया गया है, तो इस खिलाफ रिमांड लैके होर भी पूछगिछ की जाएगी। ਸਾਨੂੰ ਓਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 4 ਦਾ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਇਹਨੂੰ ਤਾਰਾਂ ਵਾਲੇ ਸਕੂਲ ਲਾਗੋਂ ਫੜਿਆ, ਬਾਬੇ ਚੁੱਪ ਛਾਹ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਲੱਗੋਂ, ਇਹ ਕੋਲ 260 ਗ੍ਰਾਮ ਹੈਰੋਇਨ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤੀ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਕੋਲ 260 ਗ੍ਰਾਮ ਹੈਰੋਇਨ ਬਰਾਮਦ ਕਰਕੇ ਇਹਦੀ ਅਰੈਸਟ ਪਾਈ, ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਮਾਨਯੋਗ ਅਦਾਲਤ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਰਿਮਾਂਡ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਹੋਰ ਵੀ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਹੈਰੋਇਨ ਬਰਾਮਦ ਹੋਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਜੀ।
सिविल हस्पताल कपूरथला विच उस वेले दहशत दा माहौल पैदा हो गया जद मॉडर्न जेल कपूरथला तो तीन हवालातियां नूं जेल गार्ड इलाज लई लैके आए तां मोटरसाइकल ते सवार दो नौजवानां ने तेज़धार हथियारां दी नोक ते गैंगस्टर हरभजन सिंह नूं छुड़ा के फरार हो गए। इस दरमियान पुलिस अधिकारियों ने भी मुस्तैदी वरदियां कैदी नूं भजाउण आए दो मोटरसाइकल सवारां नाल अपनी जान की परवाह किए बगैर टाकरा कर दिया, दो नौजवानों नूं काबू कर लिया जबकि तीसरा आरोपी फरार होने विच सफल रहा। घटना की यह वीडियो उत्थे लगे सीसीटीवी कैमरे विच कैद हो गई जिस विच पुलिस के एजाबाज मुलाजम अपनी जान की परवाह किए बगैर हवा विच फायर कर रहे नौजवानों का पिछा करते दिखाई दे रहे थे। कुल चार अपराधियों विच एक महिला साथी भी शामिल सी। फड़े गए अपराधियों तो पुलिस ने एक पिस्टल अते चार जिंदा कारतूस बरामद किए ने। बहुत ही एफिशिएबल काम किया है और ये इतना बड़ा कॉर्पोरेट गैंगस्टर किसी को फड़न कामयाब हो गया। सो इन्हां दे टोटल जिहड़े मेन अक्यूज ए है इन्हां दे छे साथी फड़े गए और दो हले भी भजे हुए आ। जलंधर विखे नगोदर चौक नेड़े स्थित लवली आटो एक बार फिर सुर्खियों विच है जिथे लवली नाम के एक आटो चालक ने मुलाजम के तीसरी मंजिल से अपने आप नूं फाह लैके खुदकुशी कर ली। फाह लैण वाले की पहचान ललन कुमार पिहार वजो हुई है। जानकारी देंदिया सब इंस्पैक्टर लखविंदर सिंह ने दसा कि मृतक कोलों अजे कोई सुसाइड नोट नहीं मिले तो मृतक की देह नूं पोस्टमार्टम लई पेश कीता गया। उन्होंने कहा कि मृतक के परिवार के बयान के आधार से मामला दर्ज कर जांच आरंभ दी गई है। सिख धर्म के बानी साहिब श्री गुरु नानक देव जी के 550वें प्रकाश पुरब समागम देश विदेश विच बड़ी श्रद्धा ते उत्साह नाल आरंभ हो गए ने। इस लड़ी तहत पटियाला दे प्रसिद्ध गुरुद्वारा शहीद अकाली बाबा फूला सिंह जी अर्बन स्टेट पटियाला विखे अज तो 55 समागम आरंभ हो गए ने। इस दी जानकारी देंदिया गुरुद्वारा साहिब के प्रधान ते चढ़दी कला टाइम टीवी के चेयरमैन सरदार जगजीत सिंह दर्दी ने दस्सिया कि गुरुद्वारा शहीद बाबा अकाली फूला सिंह दी समूह प्रबंधक कमेटी वल्लों इह सारे समागम श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी पंजाब सरकार केंद्र सरकार दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी गुरुद्वारा पटना साहिब कमेटी गुरुद्वारा नानक चीरा साहिब कमेटी गुरुद्वारा हजूर साहिब कमेटी के सहयोग नाल करवाए जाएंगे। सरदार दादी ने कहा कि इन्होंने 55 समागमों में पंथ के प्रसिद्ध विद्वान इतिहासकार बुद्धिजीवी पंथ प्रसिद्ध कीर्तनी जत्थे कथावाचक भाग लेंगे। इन्होंने 55 समागमों का प्रसारण चढ़दी कला टाइम टीवी से दिखाया जाएगा। इन्होंने समागमों में बच्चों के गुरबाणी कंठ से 55 साखियों के मुकाबले भी करवाए जाएंगे। ते पहले नंबर ते आने वाले बच्चों नूं सरदारनी जसविंदर कौर दर्दी ते डॉक्टर इंद्रप्रीत कौर वालों 10 साल तो घट जपजी साहब का पाठ करन ते 10 साल तो वध श्री सुखमनी साहब का पाठ सुनाने वाले बच्चे 5500 रुपए नकद इनाम दिता जाएगा। सिख धर्म के बाणी साहिब श्री गुरु नानक देव जी महाराज के 550 साल प्रकाश उत्सव की खुशी में श्रोमणी शहीद अकाली बाबा फूला सिंह जी के पवित्र स्थान गुरद्वारा साहब तो 55 समागम करन दा प्रबंधक कमेटी ने ऐलान किया है। इन्हां समागमों में सिख पंथ दियां सिरमौर जथेबंदियां श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी पटना साहब तखत साहब की प्रबंधक कमेटी तखत श्री हजूर साहब की प्रबंधक कमेटी अते गुरुद्वारा नानक चीरा साहब की प्रबंधक कमेटी अते सारे सिख महापुरशां नूं संतां नूं ਅਤੇ ਧਾਰਮਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸਮਾਗਮਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਲਈ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਰੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਸ਼ਠਾ ਨਾਲ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪੂਰੀ ਸਮਰੱਥਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਿਰੇ ਚੜਾਏ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ ਹਰ ਸਮਾਗਮ ਇੱਕ ਤੋਂ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਉਤਸ਼ਾਹ ਅਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਮ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਸਮਾਗਮਾਂ 'ਚ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਓ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੋ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ 550 ਸਾਲਾਂ ਅਸੀਂ ਮਨਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮਨਾਉਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਭਾਗਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਸਭ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਮਿਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹ ਉਦਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨਾਈਏ, ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਜੁੜੇ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰ ਚੁੱਕੀਏ। ਇਹ ਉਦਮ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਰੇ ਤੋੜ ਜੜੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ਼ਹੀਦ ਅਕਾਲੀ ਬਾਬਾ ਫੂਲਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਅਸਥਾਨ 'ਤੇ ਜਿੱਥੇ 550 ਸਾਲਾਂ ਗੁਰਪੁਰਬ ਮਨਾਉਣ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕਿਆ ਹੈ 55 ਦਿਨ ਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੰਠ
कैंप लगा रहे हैं, उस दे विच 55 दिन का प्रोग्राम होएगा, जदों बच्चे शहीद अकाली बाबा फूला सिंह गुरुद्वारा विच आके 10 साल तो छोटे बच्चे रजिस्टर किए जाएंगे श्री जपजी साहब के पाठ के कैंप वास्ते, ताकि उन्होंने बाणी याद होवे, ते 10 साल तो 30 साल की उम्र तक के बच्चे असी रजिस्टर करांगे श्री सुखमनी साहब की बाणी कंठ कराने लई, वो पाठ याद कराने लई, और पाठ असी रोज़ करांगे बच्चों नाल मिल के, और रोज़ एक गुरु नानक देव जी की साखी जिहड़ी है वो एक बच्चा एक साखी रोज़ नवी साखी जिहड़ी है वो पढ़ी जाएगी, जिस नाल की है कि बच्चों नूं गुरु नानक साहब के जीवन बारे भी पता लगेगा। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। सारे संसार के विच गुरु नानक पातशाह जी का 550 वरेगंढ जी मनाई जा रही है, वो संबंध के सिख कौम के महान शहीद शहीद अकाली बाबा फूला सिंह जी के पवित्र स्थान साहिबनगर थेड़ी अर्बन स्टेट पटियाला विखे भी इस संबंध समागम कराए जा रहे हैं। जरा 550 साल आ रहा है, इस देश के बहुत भागों वाले हाँ, उस अकाल पुरख का शुकराना करते हैं। ये पुरब जोड़ा है अज गुरद्वारा शहीद अकाली बाबा फूला सिंह जी की प्रबंधक कमेटी की मीटिंग जी प्रधान सरदार जगजीत सिंह दर्दी के प्रधानगी हेठ हुई, उन्हें फैसला लिया गया है कि ये गुरद्वारा साहब विखे 55 प्रोग्राम कराए जाएंगे। 550 साल गुरपुरब करके 55 प्रोग्राम गुरद्वारा साहब अंदर करवाए जाएंगे, जिदे महान शख्सियतों को बुलाया जाएगा, तो उन्होंने विचारों गुरु नानक पातशाह की सिक्खी उसका प्रचार किया जाएगा। ये बहुत बड़ा कदम है जिहड़ा साडे प्रधान जी ने किया है। तंत्र श्री गुरु नानक देव जी महाराज जी के प्रकाश पुरब को याद करते हैं, मनाते हैं। 550 साल पुरब जो आ रहा है, इस ये पुरब सारे संसार लिए बहुत ही पूजनीय है, और सानू मौका मिला है कि साडे जीवन काल के अंदर ये पुरब जो आ रहा है सानू मनाने का मौका मिला है, तो असी इस नूं हुम आके बड़े ही जोश नाल बड़े प्रेम दे नाल बड़े भावना दे नाल तन तन ज्ञानी शीतल सिंह जी महाराज की कृपा सदका तन तन अकाली बाबा फूला सिंह जी के पवित्र अस्थान से गुरद्वारा शहीद अकाली बाबा फूला सिंह जी अर्बन स्टेट फेस टू पटियाला विखे बड़े ही जोश नाल और प्रेम भावना दे नाल एक एक संगतां नूं इस तरह दिखांगे कि तन गुरु नानक पातशाह ही आ रहे हैं, तो असीं उन्हां दी सेवा इस तरह करांगे कि तन गुरु नानक पातशाह चरण परसांगे। प्रधान सत्कार जो प्रधान सरदार जगजीत सिंह जी धरती दी रहनुमाई दे विचकार जो अज मीटिंग हुई, इहदे विचकार 550 साल तन तन का श्री गुरु नानक देव जी के प्रकाश उत्सव का जो दिहाड़ा मनाया जा रहा है, उस संबंधी जो भी इन्होंने प्रोग्राम उड़ीक के साड़ी सारी संगत को समूह जथेबंदियों समूह धार्मिक संस्थावान हाथ जोड़ के सुनिम्र बेनती है कि सानू सहयोग देन, और शहीद अकाली बाबा फूला सिंह जी गुरद्वारा साहब के विखे जो 18 जुलाई को गुरु नानक पातशाह का प्रकाश उत्सव की खुशी के विचकार जो नगर कीर्तन चल रहा है, उसकी हुम हुम आ के उन्हों का स्वागत करिए। श्री गुरु नानक देव जी के 550 साल प्रकाश पुरब न समर्पित गुरुद्वारा श्री नानक चीरा साहिब बेदर कर्नाटका तो शब्द गुरु यात्रा की खालसाई जाहू जनाल नाल आरंभता की गई है। बेदर तो शुरू हुई यह यात्रा संगता दे पारी काठ नाल अते पांच प्यारियां दी अगवाई विच वाहिगुरु दे जाप नाल पड़ा दर पड़ा अगे वध रही है। यह यात्रा नगर कीर्तन के रूप में उड़ीसा के तालचर पहुंची। यह यात्रा तालचर तो हुंदी हुई गंडेरपुर पहुंची, जिथे स्थानक संगता वालों नगर कीर्तन सजा के यात्रा का पर्व स्वागत किया गया। सिखरपुर कुटैक तो रवाना हुई यह यात्रा भुवनेश्वर विखे पहुंची। यात्रा दौरान राजनीतिक शख्सियतों समेत हरेक धर्म के लोग अपनी हाजिरी पा रहे ने। प्रकाश पुरब यात्रा को लेकर गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटियां और पुलिस प्रशासन ने पुख्ता प्रबंध किए हुए ने। इस यात्रा दौरान संगतां गुरु साहिबाना की हाथ लिखत श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के दर्शन कर सकदियां ने, जो कि यात्रा वाली बस में विराजमान ने। इत्थे दस दईए कि शब्द गुरु यात्रा 15 जुलाई को मेरठ विखे पहुंचेगी। गुरु रूप प्यारे सात संगत जीओ, गुरु नानक देव महाराज जी ने 550 साल गुरपुरब को समर्पित गुरु नानक प्रकाश यात्रा 2 जून तो गुरुद्वारा नानक चीरा साहिब तो चली है। वक् वक् प्रकार के पड़ावों के विचों दे होंदियां होईयां कल रात तालचर इस शहर के पहुंची है। अज सवेरे 21 तारीख को चाले पा रहे हैं भुवनेश्वर के वास्ते। आओ इस यात्रा के शामिल हो करके सेवा करके दर्शन करके गुरु महाराज दियां खुशियां प्राप्त करो जी। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। उड़ीसा की संगत बहुत खुश है कि ये यात्रा जो है करीब करीब साढ़े
ਉੜੀਸਾ ਤੋਂ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸੰਬਲਪੁਰ ਝਾਰਸੁਗੜਾ ਰੌਰਕੇਲਾ ਤਲਚਰ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਟਕ ਭੁਵਨੇਸ਼ਵਰ ਹੋ ਕੇ ਬੜਬਿਲ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਝਾਰਖੰਡ ਜਾਏਗੀ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਜੋ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ ਉਹ ਸੰਦੇਸ਼ ਇਸ ਯਾਤਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜੋ ਹੈ ਇਹ ਸੰਭਵ ਹੋ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਔਰ ਖਾਲੀ ਸਿੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਬੜਾ ਆਦਰ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਜਗ੍ਹਾ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉੜੀਸਾ ਦੀ ਜੋ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਪੁਲਿਸ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰੇ ਉੜੀਸਾ ਇੰਟਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉੜੀਸਾ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਤੱਕ ਸਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ 'ਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਦੇਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਕੀ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ 'ਤੇ। ਧੰਨਵਾਦ।